जिनको कफ़ की शिकायत है, वो कफ़ वाले के लिए ये है। मैं रेमेडी बता रही हूँ कि ये है हनी टस। ये हनी टस जो है पैकेट है। तो हनी टस का जो पैकेट मिलता है, ये 1 कप पानी में इसको डालना है एक के साथ, और इसको बॉयल करके इसको, और कुछ भी इसमें डालना नहीं है, सिर्फ बॉयल करके इसको अच्छे से बॉयल हो जाए, फिर उसको ढाल के पी जाना है थोड़ा थोड़ा करके। तो इससे कफ़ वाले के लिए शिकायत जो जिसको है उसको बहुत फ़ायदा है। तो इसको ज़रूर बनाएं, ट्राई करें। तो ये पैकेट देख लें। तो ये है हनीटस आयुर्वेदिक काढ़ा है, तो ये ज़रूर ट्राई करें। ये बनाया, तो ये हो गया रेडी। सिर्फ बॉइल्ड हो के बस बंद कर देना है। और इसको मैं डालती हूँ। इसमें डाला, और ये मैं पीऊँगी इसको। जिसको तकलीफ़ है काढ़े की, कफ़ की शिकायत, तो ये ज़रूर ट्राई करें। ये है हनीटस का पैकेट। ठीक है, फिर मिलती हूँ बाद में।